लूज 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 ओके लूज किया ओके। हाँ रिलीफ लग रहा है थोड़ा। अच्छा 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 लग रहा है हाथ पाँव में। बहुत 4 साल से तकलीफ थी मेरे को, अभी थोड़ा बहुत ज़्यादा रिलीफ लग रहा है। अच्छा अच्छा। और कैसे पता पड़ा आपको यहाँ के बारे में? मेरे को मैप पे मालूम पड़ा, मैं देख कर आया हूँ। अजमेर आया था, हमारे गांव में है नहीं तो यहाँ पर आ गया। चलिए। हाय फ्रेंड, दिस इज डॉक्टर मैसी एंड our पेशेंट सफरिंग फ्रॉम अपर बैक पेन। तो हम इनका अलाइनमेंट सेट करेंगे। सबसे पहले सीटी जंक्शन लूज साइड लूज डॉट फिल स्पैन को एडजस्ट करेंगे। लंबी सांस लीजिए, छोड़िए, लंबी सांस, छोड़िए, लंबी सांस, छोड़िए, लूज। लंबर स्पैन में गैप। कम्युनिकेशन करेंगे लूज सीधे रेडी। सर्वाइकल को सेट करेंगे लूज लूज ओके। पेन तो नहीं हो रहा? नहीं। गड़बड़ रही इसको फोल्ड कर लीजिए, यहाँ से इसको यहाँ से पकड़ लीजिए, थोड़ा सा आगे आ जाइए ना। लंबर स्पैन को एडजस्ट करना है, टाइट पकड़िए, लंबी सांस लीजिए, छोड़िए, लूज, धीमे से लंबी सांस, छोड़िए, लूज किया, ऊपर से पकड़ लीजिएगा बेंच को, बेंच को पकड़ लीजिएगा। फोन को एडजस्ट करिए, लूज
में प्रॉब्लम है हाथ में? इसमें प्रॉब्लम है, हाँ थोड़ा टूटा हुआ है? टूटा हुआ है। अच्छा चलो इसका शोल्डर करेंगे बस लूज, बस ये नहीं करेंगे एल्बो। ओके लूज लूज, यहाँ में भी थोड़ा ऐसे लूज। ये दोनों लोग छोड़ दीजिए, नेक नेक अप है। हाँ हाँ, तो आपका नाम क्या है? मोहम्मद अशफाक। अच्छा तो कहाँ से आए हैं आप? मालेगांव, जिला नासिक, नासिक, महाराष्ट्र से? महाराष्ट्र से। जी, तो कैसा लग रहा है ट्रीटमेंट आपको? हाँ रिलीफ लग रहा है थोड़ा, अच्छा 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 लग रहा है हाथ पाँव में। बहुत 4 साल से तकलीफ थी मेरे को, अभी थोड़ा बहुत ज़्यादा रिलीफ लग रहा है। अच्छा अच्छा। और कैसे पता पड़ा आपको यहाँ के बारे में? मेरे को मैप पे मालूम पड़ा, मैं देख कर आया हूँ। अजमेर आया था, हमारे गांव में है नहीं तो यहाँ पर आ गया। चलिए